ब्रह्मपुर रेल स्टेशन सम्मुखें ईस्ट कोस्ट रेलवे श्रमिक यूनियन पक्षर धारणा और प्रतिवाद सभा अनुष्ठित हो जाएगी। 7 दफा दाबी पूरण नहीं एपरी धारणा दि जाइए। शाखा संपादक के श्रीनिवास समेत यूनियन बहु सदस्य जोग देते। परे 7 दफा दाबी संबलित एक स्मारक पत्र ब्रह्मपुर स्टेशन मैनेजर जरिया खोर्धा डीआरएम को प्रदान करा जायथिला। जिंदाबाद जिंदाबाद ऑल इंडिया रेल